मुर्गी निकालो पहले। हे गाइस, वेलकम बैक टू विद द न्यू ब्लॉग एपिसोड। तो फिलहाल गाइस सुबह के 11 बज चुके हैं और अभी मैं जा रहा हूँ खेत पे, क्योंकि वहाँ पे मूंगफली सारी फैलानी है। तो फटाफट से खेत पे जाके मिलते हैं। लेट्स गो। तो गाइस अभी खेत पे तो आ चुके हैं और देखो ये लोग ना हाथ से मूंगफली तोड़ रहे हैं, क्योंकि ये इसमें ना खराब हो गई। ये 10-15 दिन एक साथ रखी ना, इसमें भभका लग गया। तो ये पूरा कूड़ा मतलब गीला फीला हो गया, पूरा खराब हो गया। तो उसकी वजह से हाथ से तोड़नी पड़ रही है, मशीन से नहीं निकली है। तो बाकी कुछ फैला दिए हैं सुखाने के लिए, तो उसकी वजह से सुखा दिए हैं। और देखो इधर तो शिवम बैठा हुआ है और शिवम ने एक डंडा काट लिया, इसमें ही फंसा के पेड़ को उसमें से मूंगफली तोड़ रहा था। ये पता नहीं क्या क्या करता रहता है, ऐसे ही थोड़ी सी तोड़ी है बस। तो गाइस अभी मैं और शिवम पाल लेने आए हैं, क्योंकि मूंगफली डाल ली है ना, तो जो निकल रही है उनको सुखा देंगे। तो ये पाल पूरा भिगा हुआ पड़ा है, इसको निकाल लेते हैं पहले। ये इसको शिवम लेके जाएगा, एक और आ गया उसको मैं लेके जाऊँगा। लेकिन शिवम इसको मूंगफली पड़ी है ना उस पर, तो उस पर डलवा दे पल्ली पे। आ जा। अरे ना उठा दे, सूखी बनी है वो। सूखी ना पड़ी, आ जा ना। तो गाइस देखो इतनी सारी मूंगफली पड़ी हुई है निकलने के लिए, लेकिन बरसात पूरा काम बिगाड़ देती है रोज़ की रोज़। तो आज हमने इसलिए थोड़ी सी मूंगफली हाथ से हिलवाई थी, थोड़ी सी। तो ये पाल पे पड़ी हुई हैं। तो फिलहाल इस पाल को खिला के बाग में ले जाते हैं, उस पर मूंगफली डाल देंगे जो हमने अभी हिला रहे हैं फिलहाल। हमारे बाग में एक बाबा है काम वाली, वो मोर की आवाज़ में काटते हैं। वो दिखाएंगे हम आपको लास्ट में वीडियो में। तो जब तक के लिए वीडियो बने रहिए, वरना आप मिस कर दोगे उन बाबा को। पक्का मोर की और उल्लू और शेर की आवाज़ निकालते हैं। अगर सुननी है तो वीडियो को एंड तक देखना। तो अभी इनको हटा देते हैं फटाफट से। तो गाइस अभी वो पाल तो नहीं उठाया, क्योंकि उस पर मूंगफली सूख रही है। अभी इसको लेके जा रहे हैं, पॉलीथीन को और आगे वाले पाल को। शिवम परात लेके जा रहा है अभी। तो गाइस अभी पॉलीथीन पाल दोनों बिछा दिए हैं और ये लोग डाल रहे हैं अभी। तो गाइस अभी हम घर जा रहे हैं खाना खाने, दोपहर हो चुका है। यार मुझे तोड़ लिया तुम्हारी वीडियो बना रहा हूँ, दिखाऊंगा। तो गाइस अभी मैं और शिवम खाना खाने जा रहे हैं, क्योंकि 12:41 हो चुकी हैं। तो फिलहाल पापा जी तो वहाँ लगे हुए हैं, लेबर भी लगी हुई है। अभी मैं और शिवम जा रहे हैं खाना खाने। देखो कल बारिश इतनी हुई थी कि सारा पानी भर चुका है, मूंगफली भी सारी बिक चुकी हैं। अब तो उनका कबाड़ा ही हो गया, लेकिन निकालना पड़ रहा है, क्योंकि लेबर का इतना पैसा हो चुका है कि उसी में से निकालना पड़ेगा। वैसे घाटा तो उसमें जा ही रहा है हमको। तो फटाफट से घर पहुँचे, खाना खा के आते हैं वापस। तो गाइस अभी शिवम बाइक लेके आ चुका है, अब चलते हैं बाइक लेके सीधे घर। तो गाइस अभी घर आके खाना खा लिया है और फिलहाल अभी सीधे खेत पे चलते हैं, क्योंकि थोड़ा काम हो रहा है वहाँ। टाइम भी ज़्यादा हो चुका है, 2 बजने वाले हैं। तो फिलहाल मैं और शिवम सीधे खेत पे चलते हैं। तो गाइस शिवम बाइक लेके रेडी है, तो फटाफट से बैठ के चलते हैं सीधे खेत पे। तो गाइस अभी खेत पे वापस आ चुके हैं और देखो अभी ना मैं चारों तरफ आपको घूम के सारा दिखाता हूँ कि कैसा कैसा कूड़ा पड़ा हुआ है और क्या हालत हो रही है। पूरे हम चारों तरफ घूम के दिखाता हूँ अभी आपको। तो फिलहाल पूरा देखिए कैसा हो रहा है। तो गाइस ये ना बच्चे भी नहाने आए हुए थे बारिश के पानी में। तो ये लोग यहाँ आ चुके हैं काम करने के लिए, क्योंकि ये बल्ले में मूंगफली लेंगे। तो ये ना सारा कूड़ा इकट्ठा कर रहे हैं। तो फिलहाल इनका काम देखिए कैसे करते हैं। मोहनी मौसम लिपेरा आउँदा, मोहनी मौसम लिपेरा आउँदा, माया को मुहान बोकी। अरे कहाँ फेंक दी तेने?
ऐसे ही करते नहीं तो मच जाते थे। मुर्गी निकालो पहले। अब आगे निकालिए वो कर गए। अब उल्लू की निकालो। और दूसरी निकालो। अब कौन सी है एक और? गोबा की और सरकटा की। सरकटा की। बहुत कड़वा काम है। तो गाइस अभी लेबर तो सारी जा चुकी है और शाम भी हो चुकी है, शाम के 7 बज चुके हैं। तो फिलहाल देखो शिवम लेके आया है कचरा, जो कि पके पके हैं काफ़ी, हमारे मूंगफली में हो रहे थे। अभी शिवम धो रहा है उनको, अपने हाथ भी धो रहा है और उनको भी दे रहा है। देखिए शिवम, और कहाँ है? देखो गाइस 4 उधर रखे हैं, अभी मैं और शिवम दोनों खाएंगे। तो फिलहाल बस आज के ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आज का ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत। बाय।